साथ सीमा चौधरी। चलिए खबरों की ओर कर लेते हैं रुख, जहां राजस्थान में जिन बच्चों की मौत डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड कफ सिरप पीने से हुई थी, उसी कंटेंट वाला कफ सिरप छत्तीसगढ़ की औषधि प्रयोगशाला में जांच के दौरान नकली पाया गया। बाजार में सिरप बेस्ट्रोकॉफ नाम से बिकती है। वहीं आपको बता दें 21 जुलाई को राजिम स्थित कुलेश्वर मेडिकल एंड जनरल स्टोर से ये कफ सिरप का सैंपल लिया गया। तो छत्तीसगढ़ की लैब रिपोर्ट से ये बड़ा खुलासा हुआ है। जिस कफ सिरप से राजस्थान में बच्चों की मौत हुई थी वो कफ सिरप ही नकली पाया गया है। तो छत्तीसगढ़ में उसी कंटेंट का बेस्टो कफ जो है वो नकली निकला है। कफ सिरप मामले में ये बड़ी अपडेट सामने आ रही है। तो छत्तीसगढ़ की लैब रिपोर्ट से ये बड़े खुलासे की खबर सामने आ रही है, जहां पर छत्तीसगढ़ से कफ सिरप से जुड़ी हुई ये बड़ी अपडेट सामने आ रही है। तो ये बड़ी जानकारी दे दे, 21 जुलाई को राजिम के कुलेश्वर मेडिकल एंड जनरल स्टोर से सैंपल लिया था, जिसके बाद ये जांच जो है तेज की गई है। तो ये बड़ी जानकारी सामने आ रही है। जिस कफ सिरप से राजस्थान में बच्चों की मौत हुई, छत्तीसगढ़ में उस पर जांच की गई है। राजस्थान में जिन बच्चों की मौत जो है वो डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड कफ सिरप पीने से हुई थी, उसी कंटेंट वाले कफ सिरप छत्तीसगढ़ की औषधि प्रयोगशाला में जांच के दौरान नकली पाया गया है। वहीं बाजार में ये सिरप बेस्ट्रो कफ के नाम से बिकती है। मेडिकल स्टोर से नकली सिरप की बिक्री का रैकेट चल रहा है। 21 जुलाई को रांची में स्थित कुलेश्वर मेडिकल एंड जनरल स्टोर से इस कफ सिरप का सैंपल कलेक्ट किया गया। रिपोर्ट में साफ हुआ कि कफ सिरप नकली है। औषधि प्रशासन विभाग ने फिर दवा निर्माताओं को पत्र लिखकर जानकारी मांगी थी। निर्माताओं ने कफ सिरप के सैंपल को नकली की पुष्टि की है, लेकिन इस बात से इनकार कर दिया कि यह सिरप उनका है। जांच में कफ सिरप की बोतल पर आज्ञा बायोटेक दवा कंपनी का नकली लेबल चिपका है, जो हरिद्वार की है। जिस बोतल का सैंपल हुआ है उसे बेंच नंबर, मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपायरी डेट दर्ज नहीं है। कफ सिरप में 15 mg डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड पाया गया है। चलिए अब खबरों में आगे बढ़ते हैं, जहां देखिए भोपाल में सनातनी से व्यापार की अपील